शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। उसके धंधे के बारे में No, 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 no. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा बता रहे हैं हम। अच्छा ठीक है, रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का।